बिग स्क्रीन में आपका स्वागत है। सपना चौधरी जब भी किसी स्टेज पर डांस करती हैं, उनके चाहने वाले बस उन्हें देखते ही रह जाते हैं। वहां पर मौजूद लोग क्रेजी हो जाते हैं। देसी क्वीन के नाम से पॉपुलर सपना चौधरी के डांस स्टेप्स के दीवानों की कोई कमी नहीं है। लोग अपनी जान छिड़कते हैं। YouTube पर उनके डांस और सॉन्ग के वीडियो को जमकर देखा जाता है। जैसे ही कोई वीडियो YouTube पर अपलोड होता है, वो पल भर में वायरल हो जाता है। उनके नाम से वीडियो हिट हो जाती है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं उनके एक पॉपुलर स्टेज डांस सॉन्ग वीडियो का। इस वीडियो में वो हरियाणा के मशहूर सिंगर पेप्सी शर्मा के साथ दिख रही हैं। पतला दुपट्टा तेरा मुंह दिखे को अब तक इतने लोगों ने देखा। सपना चौधरी का ये वीडियो साल 2018 में सनटेक हरियाणवी यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया गया था, जिसे अब तक 4 करोड़ से अधिक लोगों ने देखा है और लगातार इसके व्यूज बढ़ते जा रहे हैं। वीडियो में सपना चौधरी पेप्सी शर्मा के साथ रागिनी सॉन्ग गा रही है, जिसके बोल हैं पतला दुपट्टा तेरा मुंह दिखे। गाना गाने के साथ सपना अपने अंदाज में ठुमके भी लगा रही हैं और वहां मौजूद दर्शक सपना के परफॉर्मेंस को अजमकर लुत्फ उठा रहे हैं। अगर आपने अब तक इस वीडियो को नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। सपना चौधरी का ये अंदाज काफी पसंद आ रहा है। वैसे उनका ये कोई पहला वीडियो नहीं है जो इस तरह फैंस के बीच लोकप्रिय हो रहा है। देसी क्वीन के हर गाने को फैंस पसंद करते हैं, तभी तो जैसे ही सपना का कोई गाना रिलीज होता है, देखते ही देखते ट्रेंड करने लगता है। सपना ने कुछ दिन पहले अपने इंस्टाग्राम पर अपने स्टेज डांस का एक दिलचस्प वीडियो शेयर किया था। हाल ही में सपना ने अपने स्टेज डांस का एक वीडियो इंस्टाग्राम पर शेयर किया था। वीडियो को पोस्ट करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा, सपना को सपना चौधरी बनाने के लिए आप सभी का शुक्रिया। इसके साथ उन्होंने कई इमोजी भी शेयर किए थे। सपना चौधरी ने हरियाणा की ऑर्केस्ट्रा पार्टी के साथ अपने करियर की शुरुआत की थी, जिसके बाद वो हरियाणा के आसपास के राज्यों में रागिनी के कार्यक्रम में हिस्सा लेने लगी थी, जिसके बाद धीरे धीरे उनकी लोकप्रियता बढ़ने लगी। सपना चौधरी बिग बॉस 11 का भी हिस्सा रह चुकी हैं। सपना ने फिल्म दोस्ती के साइड इफेक्ट से बॉलीवुड में डेब्यू किया। फिल्म में कुछ खास कमाल नहीं कर पाई, मगर सपना म्यूजिक वीडियोस और स्टेज पर लगातार धमाका कर रही हैं। सो गाइस, क्या कहना है आपको सपना चौधरी के लिए? प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए बिग स्क्रीन।